हेलो यूट्यूब फैमिली, देखिए इसको खांसी जुकाम हो गया था और भोपारा लगाने के लिए बोला डॉक्टर ने। मुझे यूज़ भी नहीं करने दे रही है, मुझे लगाने भी नहीं दे रही है, खुद ऑफ ऑन करके ये खुद लगा रही है। देखो देखो ऑन ऑफ कर दी, ऑन करेगा ये, ऑन ऑफ करके अपने आप ही लगा रहा है ये भोपारा। क्या कर रहे हो शिवांश? भोपारा भोपारा लगा रहे हो तुम? क्या हो गया तुम्हें? खांसी आ रही? क्या आ रही बता? लगाओ जल्दी लगाओ, मुंह पे मास्क लगाओ, ये मास्क मुंह पे लगाओ। ऑन करो इसे, ऑन, हाँ ऑन करो, जल्दी लगाओ, मास्क लगाओ, मुंह पे लगाओ, मास्क मुंह पे लगाओ, लगा लो, लगाओ जल्दी लगाओ। बंद नहीं, मैं नहीं कर, नो नहीं, पहले मास्क मुंह पे लगाओ ये वाला। लगा मास्क, लगा मुंह पे, लगाओ मास्क। देखो किस किस के बच्चे अपने आप से काम करते हैं, ये मम्मा को करने नहीं देते। प्लीज़ कमेंट करना किस किस के बच्चे ऐसे करते हैं।